हेलो एवरीवन, मैं त्रिशा अग्रवाल। मैं आज आपको ये अनबॉक्स किड्स वेपोरा ये किड्स यूज़ करते हैं इसे भाप लेने के लिए, कोई अच्छी सी ना भाप लेने के लिए, जैसे कफ कॉल्ड ये नहीं होते। ये हमने अमेज़ॉन से डिलीवरी करवाया है। बॉक्स हमने अमेज़ॉन से मंगवाया है ये, ठीक है। अब मैं आपको ये खोल के दिखाती हूँ। ये थोड़ा टाइट है। अब देखिए, मैंने इसको ओपन कर ही लिया। अब देखिए इसमें क्या क्या चीज़ें निकलती है। वाओ, वाओ, ये है भाप लेने वाला। मैं इसको ओपन करती हूँ। ये देखिए, ये है भाप लेने वाला है। ये देखिए, ये है देखिए, ये जैसे कि तार निकला है। तार देखिए, ये तार मैं आपको बताती हूँ। ये जो आपने ये लाइन खींची हुई है ना, हमें इतनी मीटर ही पानी डालना है। इससे कई ज़्यादा डाला तब जैसे है ना भाप, ऐसे कुछ ज़्यादा आती है नाक में, तो ऐसे नहीं होता। देखिए, हम ऐसे भाप ले सकते हैं। देखिए ऐसे, ठीक है। और ये बड़ों की भाप लेने की है। हम इसको बड़े ऐसे लगाते हैं, ठीक है। और ये बच्चों की भाप लेने की है। बच्चे ऐसे लेते हैं, ठीक है। देखिए, ये वायर का और ये ये बड़े यूज़ करते हैं। देखिए, और ये है ना फेशियल करने के काम आता है, ठीक है। ये फेशियल करने के काम आता है, याद रखना, ठीक है। डन कर दें। ये पहले हमको ये लगाना है, ठीक है। देखिए, ऐसे लगा के ऐसे घुमाना है, ठीक है। हमने ये लगा दिया। अब जैसे कि ये बड़े का है, ये जो है ना ढक्कन, ये जो ऐसे बना हुआ है ना, ये इसके ऊपर ये रखना है। ऐसे ये रखना है और बड़े इसको नहीं, ये हम ऐसे भाप लेने, बड़े हैं ना बड़े, ये ऐसे भाप लेने के काम आते हैं। और ये बच्चे भी ऐसे जो है ना, इस पे ऐसे डाल देते हैं। इस पे नहीं, ये जो अभी ये डाला है हमने, इसको उतारते हैं ऐसे, और बच्चे भी ऐसे ले लेते हैं, ऐसे। और ये जो है ये फेशियल करने के काम आता है। जैसे कि आप फेशियल का समझे नहीं होंगे कि हमें पहले क्रीम लगानी होती है, फिर हमें ऐसे राउंड करना होता है। देखिए, ऐसे, ठीक है। ठीक है। इसमें पानी डालना होता है, ठीक है। मैन पानी का है ये। से मनवा लेंगे। मैंने ये प्लग लगाना है। हम प्लग को लगाकर ही ऐसे फेशियल करेंगे। मैं थोड़ा ये ढक्कन लगाना भूल गई। ऐसे फेशियल करेंगे। और अगर आपको भाप लेनी हो, जैसे कोई बड़े भाप ले रहे हो, जैसे कोई छोटे भाप ले रहे हो, तो ये छोटे के लिए और ये बड़े के लिए, ठीक है। क्योंकि बड़ों का फेस बड़ा होता है और बच्चों का फेस छोटा। बाय। और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे, और सब्सक्राइब बटन और कमेंट्स और लाइक तो ज़रूर दीजिएगा। बाय।